हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। तो गाइस इस ब्लॉग में हम आप लोग को दिखाने वाले हैं जो कि हमारे फ्रेंड और कुछ भाई आए हुए हैं। तो आज हम लोग चिड़ियाघर आए हैं। तो गाइस देख सकते हो कि हम लोग 14 जने आए हैं। तो चलो गाइस हम लोग को चिड़ियाघर में देखते हैं क्या क्या देखने को मिलता है, उसको सब रिकॉर्ड करके आपके सामने पेश करेंगे। तो गाइस इसमें मैप भी मिलता है। तो चलो आप लोग को सबसे पहले आपको मैप हम लोग दिखा देते हैं। तो ये वाला देख सकते हो गाइस कि ये मैप है जिसमें हम लोग को देख कर घूमना पड़ेगा कि कहाँ पर क्या चीज़ है। तो चलो गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं घूमना। हमारे फ्रेंड जा चुके हैं। और तो इसी देखे के मिली गई बा ना तो गाइस हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं, बट अभी हम लोगों को कुछ भी नहीं देखने को मिला है। तो हम वेट कर रहे हैं कि कब तक हमको कुछ देखने को मिलेगा। तो ललका टिकवा देखिए। अच्छा मारल बा ठीक है ना। हई बता कौ लोग जैसे चढ़ा जाता पलटा लग सब हल्का में। तो देख सकते हो गाइस कि वो छोटा वाला लाल सा बिंदु दिख रहा है। हम लोग वहाँ पर आ चुके हैं, बट अभी भी कोई चीज़ नहीं देखने को मिला है। तो क्या रे तो देख सकते हो गाइस कि वहाँ पर कुछ बतख है। तो हम लोग वहाँ पर भी जाएंगे, बट अभी थोड़ा हम लोग ऊपर हैं। वहाँ पर जाएंगे तो वो भी सीन आपको देखने को मिलेगा। जो देख सकते हो दो हंस है, शायद तैर रहे हैं। तो ये देखिए कैंटीन है इधर।
तो देख सकते हो गाइस कि हम लोग घूमते घूमते गेट पर आ गए थे, तो वापस फिर जा रहे हैं इधर के साइड। तो गाइस हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं, बट अभी तक हम लोग को कुछ देखने को नहीं मिला है, बस चिड़िया देखने को मिला है। और गाइस जो मुर्गा उर्गा होता है वो देखने को मिला है, और कुछ नहीं, बस एक शुतुरमुर्ग देखने को मिला है। तो हम लोग वापस चले गए थे जहाँ से हम लोग आए थे गाइस, वहीं पर फिर चले गए थे, तो हम वापस जा रहे हैं फिर से। हेलो गाइस, हम आ चुके थे गेट पे, फिर से जा रहे हैं देखने के लिए। अब पीछे आ गए थे, भूल गए थे रास्ता। बोला कि देखते हैं कि आगे देखते हैं। अब तो मुर्गी देखे थे, मुर्गी दिखाने के लिए इधर आ गए। मुर्गी देखते देखते आ गए गेट पे। अब आगे चल गए, देखेंगे बहुत कुछ, अब भूलेंगे नहीं। देखिए सब लोग आ रहे हैं फिर दे रहे हैं बड़े भाई। तो गाइस आगे की तरफ हम लोग जा रहे हैं और देखते हैं हम लोग को क्या देखने को मिलता है। गाइस हम लोग रास्ता भूल गए थे। तब तक बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और बकचोदी दब कर रहा होगा। गाइस हमारे जो बॉट है ना वो आज खोल दिया है। तो पिछले वीडियो में गाइस जो देखा था कि इसी का कार है गाइस, कमेटी आपको भरपूर मिलेगा हमारे साथ। तो चलिए दिखाते हैं आपको बहुत कुछ। देखिए तो देखिए गाइस हमारा फ्रेंड बुला रहा है, जो कि कुछ उसको अच्छा देखने को मिला है। तो देख सकते हो कि ये इस पर बैठने के लिए हमको बुलाया है। तो अबे यार इस तरह तो चक्कर भी नहीं आएगा साला। हम आराम से भाई लोग। तो देख सकते हो गाइस कि एक हमारा दोस्त था जो कि इस पर बैठा था तो गिर गया। अब अरे ना कुछ कौन बैठे जाओ सर। चल हम रोक दे। ठुंडी के ना रही। बस करो बस। बस करो बस करो बस। क्या भाई साहब क्या फीलिंग हो रहा है? फीलिंग हो रहा है कि दोबारा कभी बैठेंगे ही नहीं। कौन बैठी? अब हे करो तो बढ़िया बाबा ऊपर आओ टंगाई दे। वैसे इस छोटे झूले पर हम मजा काट लिए हैं, बहुत मजा आ रहा है। बट वो हमारा दोस्त बैठा था तो वो बोल रहा है कि अब इस बार आप कभी नहीं बैठेंगे, इस बार बैठ गए।
कैमरामैन जी आज झुलवा झूल रहे हैं। लिया चलो हमरा को नहाए वाला पानी रखले बड़ा हमरो जी भी खइला भी नहीं थी हो गेल खीरा कइला भी नहीं खीरा करे के मांगा तो देख अच्छा तो चाटिए के छिल लेबे कोनो का देख ले रे भाई। Let's go. Here we go now. Batman scoop on the mic. Mix in the mix on the wheels of steel. This is what I was fucking born to do. Let's go. तो गाइस आपको सांप घर दिखाते हैं। चलो जा रहे हैं सांप घर में अभी आपको अंदर का सैर कराएंगे गाइस। तो देख सकते हो कितना अच्छा देखने में लग रहा है। चलू रहे सबसे मस्त ये तो लागल देखे और क्या पूछू ना सांप घर ये फोटो खिंचवा ला सब ए खड़ा को समय गड़ा बुलाओ कनी के मय गड़ा के। तो गाइस हम लोग सांप के अंदर जो मुंह उसका था उसमें जा रहे हैं। तो देख सकते हो कुछ इस प्रकार से उसका नज़ारा दिख रहा है। तो और गाइस इसमें आपको बहुत सारे सांप देखने को मिलेगा। तो जैसे कि मैं दिखा देता हूँ ये वाला जो देख रहे हो स्पेक्टिकल कोबरा काला सांप है। तो
गाइस जो सांप घर में हम घुसे थे उसमें कुछ काफ़ी सारे हमको बहुत सारे सांप देखने को मिला। और गाइस